ये पक्षी अपने बच्चे को समुद्र किनारे चारा खाने को सिखा रही थी और इस छोटी सी प्यारी पक्षी का नाम पाइपर होता है। तभी सभी पक्षी वहाँ से भागने लगते हैं क्योंकि समुद्र की लहरें तेजी से उनकी तरफ आ रहा है। लेकिन पाइपर वहाँ से भाग नहीं पाता और वो पानी में डूब जाता है। पानी में डूबने की वजह से वो काफी डर जाता है, जिसके बाद वो दोबारा किनारे पर नहीं जाना चाहता है, लेकिन भूख की वजह से उसे जाना पड़ता है। हिम्मत जुटाकर वो किनारे पर जाता है जहाँ उसे एक केकड़ा दिखाई देता है जो एक छेद खोद रहा होता है। तभी समुद्र की एक और लहर आती है जिससे डरकर पाइपर केकड़े की तरह छेद करके वही घुस जाता है। तभी केकड़ा और पाइपर दिखते हैं कि पानी की वजह से सभी ऑयस्टर्स निकल आई है। लहर के जाते ही उसके अंदर का डर भी चला जाता है। अब पाइपर को सीक्रेट का पता लग गया था जो बाकी चिड़ियों को पता नहीं है, जिसकी मदद से बड़े बड़े ऑयस्टर्स निकालने लगता है। लेकिन वो एक सबसे बड़ा ऑयस्टर्स निकाल कर लाता है जिसे मिलकर सभी चिड़िया खाती है। जब जब लहर आती है तब पाइपर गड्ढा खोद के छिप जाता है। फिर वो हर दिन अपने लिए और अपनी माँ के लिए बहुत सारा खाना इकट्ठा कर लेता है।